क्या आपने कभी नोटिस किया है कि जब भी कोई आपके सामने जम्हाई लेता है तो तुरंत आपको भी जम्हाई आ जाती है, लेकिन आपको थकान तो थी ही नहीं। तो फिर ये साइंस है या फिर मैजिक? साइंस कहता है ये होता है हमारे ब्रेन्स के मिरर न्यूरॉन्स की वजह से। ये एक स्पेशल सेल्स होते हैं जो ऑटोमेटिकली दूसरों के एक्शंस और फीलिंग्स को कॉपी करते हैं, और इसको कहते हैं सोशल एम्पैथी। मतलब अगर आपके दोस्त को जम्हाई आई तो आपका दिमाग बोलता है चलो मैं भी इसको कॉपी कर लेता हूँ। और इंटरेस्टिंग फैक्ट, ये ज़्यादातर उन लोगों के साथ होता है जो आपके सबसे क्लोजेस्ट होते हैं, जैसे कि आपकी फैमिली, फ्रेंड्स या पार्टनर। मतलब कि यॉर्निंग भी एक बॉन्डिंग का टेस्ट है।